अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं सईद एजाज। वादी कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में गुज़श्ता करीबन एक हफ्ते से लोगों की एक बड़ी तादाद मुख्तलिफ इलाकों में खांसी, बुखार और जुकाम जैसे बीमारियों में बड़े पैमाने पर मुब्तला हो रहे हैं और लोग सारी सूरत हाल को देखकर तशवीश में मुब्तला नजर आ रहे हैं। हमने भी मुख्तलिफ इलाकों में देखा है कि हर घर में एक या दो या उससे ज्यादा लोग इन बीमारियों के शिकार हुए हैं। हता कि इससे पहले भी हर मौसम सरमा में लोगों की बड़ी तादाद इन बीमारियों में मुब्तला होते थे, लेकिन उन्हें ज्यादा संजीदा नहीं लेते थे। ताहम मौजूदा दौर में कोरोना वायरस की वजह से लोग इन बीमारियों को देखकर बड़े पैमाने पर मुतहरिक और हसास नजर आते हैं। हमने सारी सूरत हाल के हवाले से वादी के मौरूफ मौलिज डॉक्टर निसार अहमद भट्ट त्राली से फोन करके उनसे पूछा कि क्या इससे पहले भी लोग इस तरह के बीमारियों में इतनी तादाद में मुब्तला होते थे। तो उन्होंने कहा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फरमाइए डॉक्टर साहब, दरअसल वनकन ये कत करो पूरी यथ सानि वादी मज अगर वो मुख्तलिफ इलाकन मज पत्मो करीबन अक हफ्ते पे फीवर जुकाम चोट खराब वारिया लुकन अगर वो प्रेथ अकिस गरस मन तो अत पे वन तो वनकन क्या वजूहत यह प्रेन पे कि मौजूद सूरत हाल सत टच बेसिकली विंटर सर्दी हूं मौसम अत मज युथ गसाने मतलब यह सा यह नजल जुकाम तास या यम जन क्रॉनिक बीमार यम जन स्मोकर्स या ब्रोंकाइटिस या एम्फिसीमा या क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज या एस्थमा या इन्फ्लुएंजा यम बीमार विंटरस मज आसानी अक्सर बेशतर अगर न यह वबा वबा बगैर तकन करान जुकाम तास तो विंटर हॉस्पिटल मज आउटडोर या क्लिनिकन मज आउटडोर सह अम ब्रो यम वबाई सूरत हाल कम सात दज नंबर अक नंबर जो पत्म लट वबा तम सात तोर फिक्र कश्मीर वबा सूरत अत आई मुख्तलिफ वेव्स तथ मज एहतियाती तदाबीर सह तकरीबन मे बासान सारे लुकन वो पता मास्क लगावन या कोल्ड टेम्परेचरस मज रोजान कह पान वन थवन थोड़ा दूर थवन या तत जमलिंग मज गसन कह यन लुक इकवटे आसन कह तन बेहतर रोजन तन कह या ऑलरेडी हॉस्पिटल या क्लिनिक या बाकी जाए यन जन रिजर्वेयर्स ऑफ इन्फेक्शन तम जन ज्यादा चांसेस इन्फेक्शन या बीमार मौजूद आसन तन कोशिश करें या